gentlemen, as we prepare for takeoff, please turn off all electronic devices. Why? What's that? Well, why do we have to turn off our electronic devices? Because they can interfere with the plane's navigation. नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे कि हवाई जहाज़ में मोबाइल को एयरप्लेन मोड पर रखने के लिए क्यों कहा जाता है। हवाई जहाज़ में यात्रा करते समय यात्रियों को अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करने या एयरप्लेन मोड पर डालने के निर्देश दिए जाते हैं। मगर क्या आपको पता है कि ऐसा क्यों किया जाता है? एक छोटा सा मोबाइल कैसे एक विमान के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से इसी से संबंधित कुछ ऐसी जानकारियां देंगे जिसका यात्रा के समय जरूर ध्यान रखें। जब प्लेन में किसी यात्री का मोबाइल ऑन होता है तो इससे सबसे ज़्यादा परेशानी पायलट को होती है। प्लेन को किस दिशा में उड़ान भरनी है, आगे का रास्ता साफ है या नहीं, आदि जानकारी पायलट को टावर के जरिए मिलती है। लेकिन प्लेन में किसी यात्री का मोबाइल ऑन होने से टावर के सिग्नल मोबाइल कैच करने लगता है, जिससे पायलट को सही से सिग्नल नहीं मिलते हैं। इसके चलते विमान को चलाना बहुत मुश्किल हो जाता है। प्लेन में मोबाइल के एयरप्लेन मोड ऑन ना होने से उससे निकलने वाली तरंगें दूसरी जगहों के संपर्क सिस्टम से कनेक्ट होने लगती है। ऐसे में विमान का रेडियो स्टेशन से संपर्क टूटने लगता है। पायलट को निर्देश ठीक से सुनाई नहीं देते हैं। ऐसा होने पर विमान के क्रैश होने की भी आशंका बढ़ जाती है। हवाई यात्रा में मोबाइल के एयरप्लेन मोड को ऑन रखना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि कई देशों में ऐसा ना करना एक अपराध माना जाता है और इसके लिए कठोर सजा भी हो सकती है। इस गतिविधि को दूसरे देश संदिग्ध भी मानते हैं। उनके अनुसार मोबाइल को ऑन रखना उनकी जरूरी इन्फॉर्मेशन को चुराना समझा जाता है। हवाई जहाज में मोबाइल के ऑन होने एवं उसे एयरप्लेन मोड पर ना डालने से मोबाइल की फ्रिक्वेंसी प्लेन में लगे सेंसर में हलचल पैदा करती है। इसके अलावा ये प्लेन में संपर्क करने वाले अहम हिस्से को भी प्रभावित करता है। इसके चलते ट्रांसमिशन प्लेन के साथ साथ मोबाइल के सिग्नल भी पकड़ने लगता है। ऐसा होने पर विमान गलत दिशा में जाने लगता है। तो दोस्तों, अब आप जान गए होंगे कि हवाई यात्रा के दौरान मोबाइल को एयरप्लेन मोड पर डालने या स्विच ऑफ करने के लिए क्यों कहा जाता है। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस बेल आइकन को दबाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।